आज मैं आपको सुनाऊंगा और कि प्लानेट के अंतरिक्ष बीच की में आवाज कैसी होती है। लेकिन आवाज सबसे पहली होती बात, है, अंतरिक्ष वो आज में आपको कोई आवाज ही नहीं होती, क्योंकि सुनिए। स्पेस में ज्यादातर वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड वीडियो वेव्स अच्छा ट्रेवल लगे नहीं कर सकती। लेकिन साइंटिस्ट तो फिर भी थोड़ा लाइक करें, जुगाड़ कमेंट बजाकर करें, शेयर स्पेस करें। में दूसरे प्लेनेट्स की बहुत अच्छी आवाज को फैक्ट्स है, सुनने लायक बना सकते हैं। तो जानिए चलिए सुनते कितना हैं। वैज्ञानिक दिमाग लगाया इस साउंड को सुनने के लिए। ईयरफोन का इस्तेमाल जरूर करके सुने, बहुत ही अच्छी साउंड है। लास्ट को